अबे चिप्स को क्या हो गया यार, अब तो मैं चैलेंज हार जाऊंगा। क्या करूं क्या करूं। बच्चों, आपके पास भी क्या ऐसा दोस्त है जो आपकी मदद करता है, तो उसके साथ वीडियो जरूर शेयर करना। यार चंपा, देखो तुम्हारा चिप्स बन के रेडी है। यार एक बार टेस्ट करके देखो कैसा बनाया है इसने चिप्स। यार बच्चों, ये तो बहुत ही टेस्टी था खाने में। क्या आपको भी चिप्स पसंद है? कमेंट बॉक्स में बताओ।